तो इसको निकालेंगे, इतना सा हम डबल टेप लेंगे, इसे फाड़ा, बस इतना फाड़ लो और उसके बाद ना इसको ऐसे फोल्ड कर लेना। फोल्ड करने के हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक बाइकर। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे, बिल्कुल सेफ होगे। सो गाइस, आप सभी से ना मतलब एक थोड़ी सी नाराज़गी है, क्योंकि काफ़ी लोग आते हैं वीडियो देख के चले जाते हैं लेकिन सब्सक्राइब ही नहीं करते हो। मैं कितनी बार बोलूँ, मैं हर बार ये पार्ट वीडियो के एंड में डालता हूँ लेकिन मुझे लगता है वहाँ तक कोई पहुँचता ही नहीं। तो मैंने कहा इस बार स्टार्टिंग में डालूंगा। तो प्लीज़ गाइस, सब्सक्राइब बटन जो है ना वो फ्री का, आपका कोई पैसा नहीं लगना, लेकिन हमें उससे ना काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। वो आप नहीं समझ पाओगे, वो कोई भी यूट्यूबर से पूछोगे ना वही बता पाएगा कि एक सब्सक्राइब भी कितना ज़्यादा हमारे लिए मैटर करता है। क्योंकि कहते हैं ना, बूंद बूंद से घड़ा भरता है और सागर बनता है, तो वही वाला सेम वाला सिचुएशन है। आई होप राइम नहीं कर पाया मैं, मुझे पता है, पर चलो आप मेन चीज़ समझ गए ना, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार। काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता हूँ मैं आप लोग के लिए, और मेन चीज़ बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ वीडियो बनाता हूँ। जो सच होता है वो बताता हूँ, जो गलत होता है वो बताता हूँ। चलो अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। अपना मैंने प्रमोशन कर लिया, अब इसको साइड करते हैं। सो गाइस, इस वीडियो का ना काफ़ी लोग वेट कर रहे थे और काफ़ी लोग इरिटेट हो चुके थे। पर्सनली बताऊँ तो मैं भी अब थोड़ा सा ज़्यादा इरिटेट हो चुका था, जो हमारे चैन की वजह से ना पीछे से जो खटखट की साउंड आती थी। क्योंकि होता है क्या है ना यार, कि आप कहीं भी जा रहे हो और खट खट होगा तो बहुत अजीब लगता है। एक तो आदमी, हम लोग ये सोचते हैं ना कि दूसरा सोचेगा तो क्या लगेगा उसको, कि भाई अपनी बाइक सही से मेंटेन नहीं कर पा रहा, चैन टाइट नहीं करा पा रहा, बाइक तो ले ली बट मेंटेनेंस नहीं कर पा रहा। हम लोग भी यही सोचते हैं भाई, अगर हमारे सामने से कोई बाइक गई, अजीब सा साउंड आया या खटखट आया, तो हम लोग सोचते हैं अरे यार देखो बाइक ले ली और मेंटेन नहीं कर पा रहा है। तो वही सेम हमारे साथ भी है, दूसरा भी वही सोचता है। तो वो चीज़ ना काफ़ी बुरी लगती है कि बाइक अगर नई है और आप मेंटेन भी कर रहे हो बट ये कंपनी की फॉल्ट की वजह से खटखट का साउंड आ रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग है। और देखो ये चैन का जो साउंड है ना, इसके लिए मैं ऑनेस्टी बताऊँ, मैं सर्विस सेंटर पे गया था और शाम को गया था, ऐसा नहीं कि मैं दिन में गया था। अप्रॉक्स 5:30 बजे के आसपास गया था। वहाँ पे हुआ क्या, एक भाई ने कमेंट करके मुझे बताया था कि कुछ रबड़ वगैरह है वो चेंज करानी होगी। तो उस भाई को मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा। नाम मैं भूल रहा हूँ, ऐसे नाम था, बट अगर वो वीडियो देख रहे हैं ना तो भाई थैंक यू सो मच, आपने मेरी हेल्प की और आप लोग ऐसे ही हेल्प किया करो यार मेरी। तो मेन चीज़ था, उन्होंने बोला था कि वो चीज़ चेंज रबड़ है, मैं भी दिखा दूंगा आपको कि क्या है, वो चेंज करनी पड़ेगी। मैं गया सर्विस सेंटर पे, मैंने बताया कि भाई मेरे को किसी ने कमेंट करके बताया था कि रबड़ चेंज करनी पड़ेगी। तो वहाँ पे मैनेजर साहब थे और भाई मैनेजर साहब का सीधे से कहना था कि हमारे पास तो कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं आई कि रबड़ चेंज होगा, हमें ऊपर से ऑर्डर नहीं मिले। भाई हो सकता है प्रधानमंत्री से उन्हें ऑर्डर लेने हो या बजाज का हेड उन्हें सीधे कॉल करके बताएगा। भाई बाइक मेरी है, अगर मैं आपको कोई सॉल्यूशन बता रहा हूँ, आप तो कुछ कर नहीं पा रहे हो। पहली चीज़, आपको कुछ पता ही नहीं है, आप आओगे चैन टाइट करोगे, काम ख़त्म। बट अगर मैं कोई सॉल्यूशन बता रहा हूँ तो एटलीस्ट उसको सुनो, तो उसको ट्राई तो करो ना यार। आप अपना ही ज्ञानी बन गए हो, आप अपनी चीज़ें। तो ये चीज़ यार ऑनेस्टी बताऊँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा बुरी लगी। तो मैंने कहा भाई इनको अभी साइड में रखते हैं, खुद से भी एक सॉल्यूशन खोजते हैं, क्योंकि उनके भाई उनको ऊपर से ऑर्डर चाहिए थे, वो वेट कर रहे थे। बट है देखो, अभी मैं आउट ऑफ स्टेशन जा रहा हूँ कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से, और 12 के बाद मैं आऊँगा। तो अब मैं ना इसके हेड ऑफिस जाऊँगा, मतलब जो यहाँ पे लखनऊ का सबसे बड़ा सर्विस सेंटर है जहाँ पे GM वगैरह बैठते हैं, वहाँ पे भी जाके एक बार चेक कराऊँगा। बट भाई तब तक कुछ सॉल्यूशन तो खोजना था ना, क्योंकि वो चीज़ भाई सबको इम्प्लीमेंट तो करेंगे नहीं कि सबकी चीज़ें चेंज कर दे। तो उसके लिए मैंने एक छोटा सा सॉल्यूशन खोजा है। और भाई मैं पहले ही आपको बता दूं कि देखो, एकदम ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी आवाज़ चली जाएगी, आवाज़ ही नहीं आएगी। आवाज़ आएगी, लेकिन अब पहले क्या था ना, 100% आ रही थी, तो मान के चलो 30% बचेगी, केवल 70% या 60% तो आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो मुझे लगता है ये भी काफ़ी बड़ी चीज़ है, और कोई बहुत बड़ा सी भी चीज़ नहीं, एक छोटी सी चीज़ है। बस डबल टेप लगाना है आपको, नीचे साइड पे डबल टेप लगाना है, रबड़ दी गई है, उसके नीचे आप बस रबड़ टेप लगाओगे तो उससे साउंड ना काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा, और जो छोटी मोटी जगहों पे साउंड आता था वो तो ख़त्म हो जाएगा। बाकी जहाँ इससे पहले मैंने चैन वाली वीडियो शूट की थी ना, एक बार आप वो वीडियो देखना, उसमें काफ़ी ज़्यादा खटखट की आवाज़ आ रही थी। तो वैसे ही उसी प्लेस पे मैं इस बार भी बाइक को ले जाऊँगा, चलाऊँगा, जिससे क्या होगा कि आप लोग दोनों वीडियो देखोगे तो आपको भी आइडिया लग पाएगा कि साउंड कम हुआ है। जहाँ तक मैंने देखो सुना है तो मुझे तो पहले से कम लगा है, बाकी आप लोग खुद सुनना, जज करना। क्योंकि अब भाई देखो, मैं कोई मैकेनिक तो हूँ नहीं यार, बट आप लोग के लिए मैं चाहता हूँ जितना खुद से कर पाऊँ मैं कर रहा हूँ। मुझे अगर जहाँ से भी थोड़ा बहुत सॉल्यूशन मिला, थोड़ा बहुत समझ में आया तो मैंने किया, क्योंकि भाई मैकेनिक को तो कुछ पता ही नहीं चल रहा है।
तो भाई अब ना होने से कुछ होना ही बेटर है। अब सीधे चलते आपको मैं दिखाता हूँ कि डबल टेप कहाँ पे और कैसे लगाना है। उसके बाद हम लोग जहाँ पे पहली बार वीडियो शूट किए थे वहाँ पे मैं बाइक को चला के देखूँगा, एक बार थोड़ा सा तेज़ और एक बार थोड़ा सा स्लो। सो भाई देखो, जो ये रबड़ है ना, ये और चैन, यही शायद जहाँ पे टच होते हैं, लड़ते हैं, उसकी वजह से साउंड आ रहा है। तो मैंने देखो यहाँ पे क्या किया है, डबल टेप लगाया है, आप लोग देख पा रहे होगे, बट मैंने अभी हल्का सा डबल टेप लगाया है। आपके सामने मैं एक बार और डबल टेप लगाता हूँ और उसके बाद आपको चेक कराऊंगा कि आवाज़ कितनी ज़्यादा आ रही है, क्योंकि पहले से तो साउंड काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है। अगर आप लोगों ने इससे पहले चैन साउंड वाली वीडियो नहीं देखी मेरी, तो प्लीज़ जाके चेक करो, उससे आपको अच्छे से आइडिया हो पाएगा, क्योंकि मैं उसी रोड पे चलाऊंगा जहाँ पे पुरानी वीडियो में चलाया था। अब एक बार ना मैं यहाँ पे डबल टेप और लगाता हूँ, क्योंकि मैंने देखो एकदम हल्का सा ही डबल टेप लगाया था और ये रबड़ हमें चेंज करनी पड़ेगी। अब ये शोरूम के ऊपर है कि वो कैसे चेंज करता है, क्योंकि देखो इसके लिए मैं पे तो नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि भाई ये कंपनी की फॉल्ट है, तो इसे शोरूम को फ्री ऑफ कॉस्ट चेंज करना चाहिए। बट जब तक वो चेंज नहीं करते, कुछ एक्शन नहीं लेते, तब तक हमें एक सॉल्यूशन चाहिए था। तो मैंने कहा वो सॉल्यूशन आपको मैं बता दूं। तो ये रहा देखो हमारा डबल टेप। अभी मैं इसे लगाता हूं, आप लोग देखना कैसे लगाना है इसे। सो इसको निकालेंगे, इतना सा हम डबल टेप लेंगे, इसे फाड़ा, बस इतना फाड़ लो और उसके बाद ना इसको ऐसे फोल्ड कर लेना। फोल्ड करने के बाद अच्छे से इसे आपने फोल्ड किया और ये वाला जो एरिया है, जैसे ये रहा हमारा, इसके नीचे इसको रख देना है। इसको अच्छे से अंदर डाल देंगे हम और ये मैंने अंदर डाल दिया इसको अच्छे से। अब मैं चलता हूँ बाइक, उसी रोड पे चला के दिखाऊंगा, जिससे हमें अच्छे से आइडिया हो पाए कि साउंड कम हुआ है कि नहीं। आप लोग को भी आइडिया हो जाएगा। तो मैं उसी खराब वाली रोड पे चलता हूँ जहाँ पे इससे पहले वीडियो शूट हुई थी। आप लोग को याद होगा ये वही वाली रोड थी जहाँ पे मैंने पिछली बार चलाया था, इसलिए मैंने सोचा पहले आपको रोड दिखा दूँ। और एक चीज और, हो सकता है एक आध बार कट कट की आवाज है, तो वो कट कट की आवाज ना गियर चेंज करने की होगी, उससे आप लोग चैन साउंड की आवाज मत समझना, इसलिए मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया। अब यहीं पे चलते हैं, बाइक अपनी चलाते हैं, जिससे अच्छे से हमारा क्लियर हो पाए कि साउंड कम हुआ है या नहीं। तो अब स्टार्ट करते हैं बाइक चलाना आप लोग। एक राउंड मैंने ले लिया है, देखो मैं वहां पे था, वहां से पूरा ऐसे आ चुका हूं और 1 से 2 जगह बाइक से साउंड आया जहां पे गड्ढा ज्यादा था। वो हल्का फुल्का तो देखो चलता है, बट साउंड कम हो चुका है। मैंने पहले कहा था कि 100% तो खत्म नहीं हुआ है, बट ये हुआ है कि जहाँ पे छोटी छोटी जगहों पे भी बहुत ज्यादा खटखट आता था ना, वो खटखट अब कम हो चुका है, तो वो सही है। एक बार देखो मैं फिर से ले चलता हूँ और इस बार फिर चेक करते कि कितनी ज्यादा साउंड आ रही है। सो गैस देखो, मैंने अच्छे से बाइक को चलाया, एक बार थोड़ा सा तेज चलाया, एक बार धीरे चलाया। तो धीरे वाले में तो साउंड मुझे जहाँ तक पता है नहीं ही आया था। हाँ, तेज वाले में एक जगह हल्का सा आया था, मतलब पहले से काफ़ी ज़्यादा कम साउंड आया था। तो भाई एक 10-15 रुपये का डबल टेप आता है, उसकी वजह से अगर आपका साउंड रिड्यूस हो जाए तो मुझे लगता है भाई ये चीज़ें आपको भी ट्राई करनी चाहिए, जब तक शोरूम या सर्विस सेंटर हमको इसका प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं देता। भाई एक स्टेटमेंट बजाज की साइड से आना चाहिए था कि हाँ, चैन में प्रॉब्लम आ रही है, हम इस पर वर्क कर रहे हैं, हम इसको जल्दी से जल्दी सॉल्व कर देंगे। लेकिन कुछ नहीं करना है। बाइक लॉन्च हुए अप्रॉक्स 4 महीने हो गए हैं और मुझे लग रहा है 1 महीने से तो ऑल ओवर इंडिया में लगभग लॉन्च हो ही चुकी है। तो चलो, आई नो आपको थोड़ा सा बोर कर दिया होगा, लेकिन भाई ये चीज़ भी ज़रूरी थी बताना, आपको अच्छे से क्लियर करना। तो प्लीज़ गाइज, अगर मेरा हार्डवर्क आपको अच्छा लगा होगा, मेरी मेहनत अच्छी लगी होगी, तो फिर से वही रिक्वेस्ट है, वीडियो पे प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, कीप लविंग एंड कीप सपोर्टिंग।